एक लास्ट सवाल आपसे पूछना चाहूंगी. वी टॉक्ड अबाउट सबलिंगुअल थेरेपी. सो हाउ इफेक्टिव इज दिस काइंड ऑफ थेरेपी for cough and cold problems, and how is it done, and how expensive is it? Okay. So, first is patient selection. We should select the correct patient. So, इसका क्राइटेरियाज है स्किन एलर्जी टेस्ट में प्रॉपर रिएक्शन आना चाहिए और उनका प्रॉब्लम सीवियरिटी शुड बी द ड्यूरेशन शुड बी मोर. मतलब 1 महीने का कॉफ एंड कोल्ड के लिए हम जाके सबलिंगुअल इम्यूनोथेरेपी 3 इयर्स का ट्रीटमेंट स्टार्ट नहीं करते हैं. एक पेशेंट मेरे पास आए थे, लाइक 10 इयर्स का डिजीज ड्यूरेशन है, 1 और 2 इयर्स भी एक्सेप्टेबल है. इतना डिजीज ड्यूरेशन है, बहुत मेडिसिन ले लिया मैंने. एवरी टाइम जब हम एंटीहिस्टामिन लेते हैं ठीक हो जाता है, उसके बाद दोबारा वापस आते हैं. जो लोग डेली एंटीहिस्टामिन लेते हैं, डेली आई एम टेकिंग एंटीहिस्टामिन एट नाइट, अदरवाइज आई गेट द वीजिंग एंड नेसल एलर्जी. उस पेशेंट्स में हम स्किन प्रिक टेस्ट करके एलर्जन डिटर्मिनेशन करते हैं. उसके बाद हमें सेकेंड हिस्ट्री लेना है पेशेंट के साथ. मतलब हमारा एलर्जन रिपोर्ट जो है और पेशेंट का हिस्ट्री वो मैच होना चाहिए. मतलब सपोज हाउस डस्ट माइट है, that is more present inside the mattresses, clothes, indoor allergen. So patient typically will have more symptoms inside the house, more early morning symptoms, night symptoms, winter में symptoms ज़्यादा होता है. So such things, recent change of place, hostel में रहते हैं, कपड़े wash नहीं करते हैं. So typical history will be there. If it is pollen allergy, patient बाहर जाके आउटडोर में उनको ज्यादा प्रॉब्लम होता है, ऑफिस जाते टाइम प्रॉब्लम ज्यादा होता है. सो एलर्जी एंड एलर्जन एंड सिम्टम्स को हमें मैच करना है. सो या वी आर श्योर दैट दिस इज द एलर्जन विच इज कॉजिंग द सिम्टम्स. उसके बाद पेशेंट से बोल के काउंसिल करके पेशेंट शुड बी रेडी टू बी विथ यू फॉर 3 years. बीच में अगर छोड़ देंगे तो इफेक्ट नहीं आएगा और इस मेडिसिन का इफेक्ट आने में टाइम लगता है. ऐसा नहीं है कि एक एंटीहिस्टामिन टैबलेट ले लिया हाफ एन आवर में सिम्टम ठीक हो गया, ऐसा नहीं है. इस मेडिसिन का इफेक्ट आने में ही 6 months लगता है, बिकॉज वो कोर इम्यूनिटी में जाके टारगेट करता है. सो उसके लिए टाइम लगता है. सो एंड उसमें क्या होता है, मैं मेडिसिन प्रोवाइड करती हूँ जो उनको टंग के नीचे ड्रॉप्स डालना पड़ता है वीकली ट्वाइस. सो ऑल माई पेशेंट्स आई टेल एवरी मंडे एंड थर्सडे रेगुलर सी वो ड्रॉप्स जो मैं बताऊंगी 2, 4, 6 करके ड्रॉप्स बताऊंगी, वो ड्रॉप्स डालना पड़ता है. कॉस्ट वाइज बोलेंगे तो डिपेंडिंग ऑन द नंबर ऑफ एलर्जन. सो हाउस डस्ट माइट का 3 एलर्जेंस होता है जिसमें मैं सब कुछ टेस्ट करती हूँ. कुछ लोगों को 1 आता है, 2 आता है, 3 पॉजिटिव आता है. सो इफ आई टेक 3 एलर्जेंस, तीनों के लिए डिसेंसिटाइज करना है तो 6 months कोर्स के लिए अराउंड 10,000 रुपीज होता है. वो मेडिसिन प्रोसीजर के लिए, ट्रीटमेंट के लिए उतना होता है. दैट विल बी द कॉस्ट. इट कैन गो अप एंड डाउन डिपेंडिंग ऑन द नंबर ऑफ एलर्जेंस. उसमें पॉलेंस ऐड कर दिया तो ज्यादा होगा, ऐसा है. राइट, बिकॉज इस चीज की केमिकल जो बनाई जाती है उसको एक्सट्रैक्ट करके बनाना पड़ता है. दैट इज वाई you need certain amount of expenses for this kind of treatment which can linger on for 3 years. लेकिन ये आपकी प्रॉब्लम को जड़ से निकाल देगा और इसीलिए हम आपके सामने लेकर आते हैं ऐसे एक्सपर्ट्स को जो आपको एक करेक्ट और अप्रोप्रिएट मेडिकल एडवाइस देते हैं.